नमस्ते नमस्कार, जय हिंद। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूँ फिर से मेरे नए ब्लॉग पे। अभी शाम के 4 बज गए हैं और मैं जा रहा हूँ फिर से नई ब्लॉग नई जगह। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं। हम फिर निकल चुके हैं संडे और अभी जा रहे हैं हम लोग दीपक को पिकअप करने। और ये संडे धमाल शुरू हो गया हमारा। हमारे ड्राइवर जी ने हमें कॉल करके बुलाया। चालक साहब और सॉरी उप चालक साहब तो आएंगे अभी, और हम लोग को चालक, क्या शुभम, चालक उप चालक और को चालक। आज 2 दिन से 1 सप्ताह से कहाँ गायब था अनुराग, पता नहीं दूसरे देश गया हुआ था शायद। दूसरे देश ने दूसरे राज्य में ये इंसान भ्रमण पे थे। और आगे की जानकारी के लिए ऐसे ही हमारे साथ लाइव जुड़े रहे आप लोग। धन्यवाद। तो अभी हम लोग दीपक के घर के बाहर खड़े हैं, उसका इंतज़ार हो रहा है। आधा घंटा से लेट हो चुके हैं हम लोग ज़्यादा ही। चालक महोदय काफ़ी गंभीर और गुस्से में दिखे जा रहे हैं। कितने मिनट से इंतज़ार कर रहे हैं आप हम लोग सबका? 10 मिनट तो हो गया। 10 मिनट तो हम लोग का हुआ। दीपक का कितने बजे? आप फ़ोन कितने बजे किए थे दीपक को? 3:20 में। 3:20 में फ़ोन किया था। अभी समय दिखाइए तो। 4:40 4:40 1 मिनट से सोच रहे हैं इतने देर में दुल्हन तैयार तो होकर शादी कर ली होती है अभी तक। 4:40। और ये लड़का अभी तक आया नहीं है, बताइए। इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर मेरे यार की। है मुझे यकीन बेवफा वो है कि नहीं बेवफा? ठीक है, बने रहिए। जब बने रहिए, क्या कर सकते हैं हमारे बरमूडा। आगे शुभम बताएंगे कुमार जी। अभी को फोन किया गया है मंदिर से थोड़ा पहले। ए सुनना, तुम्हारे गली के पास, तुम्हारा गली से एकदम ऊपर डालना, ऊपर आना। हाँ सुनना, तेरा गुरु क्या बोल रहा है? तेरा गुरु बोल रहा है कि बिगसूट खाएगा। बिगसूट बिगसूट नहीं है भाई। अब ये तो तुम्हारे गुरु जी जाने। ठीक है, आके तुम अपने हाथ से खिला देना। भोलेनाथ को क्या पहना है? हमें पहन लेते हैं। भोलेनाथ का प्रसाद आप खुद पहन सकते हैं। देखिए अभी भोलेनाथ के सुनना आशीर्वाद मिलने वाला है हमारे चालक से। तेरा गुरु पता है? ये रहा बोल रहे हैं ना शख्स जिसका हम इंतजार कर रहे हैं पिछले आधे घंटों से। आइए पधारिए जमाई बहन जी। एक नंबर चमक रहा है। सब काला पहने हैं हम लोग, इसीलिए शायद वो व्हाइट दिख रहा है। काला हम तो नहीं अलग पहने हैं। ये देखिए काफी खुश नजर आ रहे हैं पूरा नींद लेने के बाद। भाई एक बात पूछना है, जब हम जो कलर पहन के निकलते हैं अभी वही पहनते हैं, कहा भाई कोनो बात बड़ा कनेक्शन है भाई हम लोग का। वैसे इसे मिलते जुलते रहता है थोड़ा मोड़ा। हाँ, अरे हम लोग का पूरा मिल जाता है। लेकिन अजीब इत्तेफाक है, हम लोग ऊपर ब्लैक है, सब ब्लैक नीचे निकट भी ब्लैक है टाइप का। रेड पहनेंगे तो हमेशा रेड होगा। यह होता है ब्रोचारा, भाईचारा। लोग फिर से सफर कर रहे हैं और ये देखिए दोनों लोग पीछे में क्या वार्तालाप कर रहे हैं। इस आवाज पे ध्यान नहीं दें। अगर जब हाँ इधर हमको याद वैसे पहुंचने में बहुत टाइम लगेगा। गाड़ी कितना में दिया हुआ है यार बैग? एक तो यहाँ एक तो वहाँ पीछे भी है क्या? 6 हम 7 बता देंगे तो बता दो। अपन गाड़ी एयर बैग दे चाहे ना दे, हम लोग अपना एयर बैग जरूर लेके चलते हैं ना भाई। एक मेरे पास भी है, ये रहा। ये एयर बैग अपना पर्सनली एयर बैग है। यस। सदर अस्पताल नहीं है? हाँ वो है, वो चेक पोस्ट है। याद आया। तो गाइस अभी हम लोग गाड़ी बनवाने आए हैं। गाड़ी में कुछ तकनीकी खराबी आ चुकी थी, इसीलिए देखिए ये है शॉप और ये रहा गाड़ी।
गाड़ी में पता नहीं क्या खराबी आया है, ये तो अनुराग महाशय ही बता सकते हैं। भाई हाँ लेके चलेंगे। अरे वही तो बचा दी। मौसम बहुत सुहाना हो चुका है, लगता है कहीं बारिश होने वाली है और अभी भी गाड़ी बन ही रहा है। देखिए ये दीपक माता कुछ कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को? मैं नहीं, अनुराग भाई कुछ कहना चाहेंगे। बोलिए अनुराग जी, दर्शक को बताइए। रिमोट दबा, रिमोट का मजाक में चलते रहता है। कुछ बोलिए हमारे दर्शकों को, कुछ बोलिए आपकी गाड़ी में क्या तकनीकी खराबी आई है जो गाड़ी बीच सड़क में रुकना पड़ा? बच जाता हम लोग पैदल जा रहे हैं सड़कों पर क्योंकि हमारी गाड़ी बिगड़ चुकी है, तो सोचे चलो कुछ शहर का मुआवजा कर लिया जाए। दीपक जी है हमारे साथ। शहर में ये बाद मौसम कहर ना ढा दे, इसके लिए हम लोग थोड़ा जल्दी चलेंगे। हाँ बात तो सही है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और ये देखिए आगे 2 लोग जा रहे हैं, चालक और उप चालक हमारे। हाँ जब जैसे हम लोग बैठते हैं भाई, देखिए ड्राइवर और आगे गाड़ी चला रहे हैं, हम लोग तो खींच के लेके जा रहे हैं, हम लोग सवारी है और हमारे चालक और को चालक एकदम साथ में जा रहे हैं। हाँ। और ये देखिए हमारे चालक साहब पलट कर देखते हुए, लेकिन पलट के देख के भी कुछ नहीं कर पाएंगे। तो गाड़ी बन चुकी है और गाड़ी अभी टेस्टिंग हो रही है। हमारे मिस्त्री साहब है। चल रही है गाड़ी, पीछे सवारी, आगे ड्राइवर। और हमारा टेस्ट ड्राइव लगभग हो चुका है। ये है झारखंड का सबसे बड़ा कॉलेज, MBA कॉलेज एक्सेल आ रहा है। यहाँ पढ़ने का तमन्ना सबका होता है। हाँ। हम लोग फाइनली सोनारी पहुंच चुके हैं और जा रहे हैं नेचर पार्क। बाइक वाहनों की कतार लगी हुई है, आप देख सकते हैं ये पार्क में आने के लिए। और ये रहा गेट, अंदर जाके करते हैं आपसे भेंट। ये देखिए नज़ारा दिखा रहे हैं और ये कैमरामैन अभी हम लोग हैं और देखते रहिए कैसा लग रहा है सर। ये देखिए सूरजमुखी का पौधा है, सनफ्लावर। अबे अंधेरा काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा होगा आपको फ़ोन में। उनकी ब्राइटनेस बढ़ा दी गई है और देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जगह है। अबे राइट, द बॉस इज ऑलवेज राइट, इधर चलो राइट। उसे तो जाने तो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं और और ये देखिए पार्टी चालू हो गई है। खुरपाती नहीं, इसे कहते हैं अपना पूर्वज का सम्मान करना। पूर्वज का सम्मान करते हुए मिस्टर दीपक भाई। और आगे लगता है डेड एंड है तो नहीं जाना चाहिए, बट चलो एक सर्कल है तो घूम के निकल लेंगे क्या। आगे सर्कल नहीं, आगे खोपचा सब है। अच्छा आयला है क्या जगह हुआ। और ये वीडियो काफ़ी बड़ी होने वाली है तो मज़ा आएगा। हाँ और ये तो एडवेंचरस जगह है भाई, पहले आते तो घूमते मस्त। छोड़ ना तुमको तो देखिए हमारे। नहीं, ये तो यहाँ पर ही आया। अरे यार कहाँ कहाँ घुमा रहा है, जंगलों झाड़ों में। झाड़ों में देखिए हम लोग कहाँ कहाँ आ गए हैं पता नहीं, पहली बार आ रहे हैं पार्क में। और वो अनुराग जगह ले जा रहा था लेकिन गलत जगह वो लेके गया हम लोग को। बोल तो रहे हो। फाइनली शाम हो गई है, 7 बजे। देखिए गार्ड जी सीटी मार रहे हैं कि पार्क खाली कर दिया जाए और हम लोग भी अभी निकल रहे हैं। सुनने का इंतजार कर रहे हैं।
कार्ड से। हाँ, पता नहीं, हम लोग भी काफ़ी देर से आए थे, हमें लगा था कि 6 बजे बंद हो जाता है पार्क, बट पार्क 7 बजे बंद होता है। लकीली हम लोग थोड़ा पार्क का दर्शन कर पाए हैं, दर्शन एक्सप्लोर कर पाए हैं। और नेक्स्ट टाइम ज़रूर आएंगे सुबह के समय। तब तक तो हमारे चालक और उप चालक आते हुए सूरज गया है ढल, हम गए हैं अपने घर को चल। तो गाइस आज फाइनली हम लोग नेचर पार्क घूम चुके हैं, जो हम लोग का बहुत दिनों से तमन्ना था आने का, वो पूरा हुआ। हालांकि हम लोग लेट पहुंचे, 6 बजे पहुंचे हैं, 7 बजे पार्क बंद हो जाता है, बट फिर भी हम लोग बहुत कुछ देख पाए हैं। और अंधेरा हो गया था, सूरज ढल चुका था, तो हम लोग ज़्यादा जगह एक्सप्लोर नहीं कर पाए। बट फिर एक बार आएंगे हम लोग, दिन का समय आएंगे, सुबह के समय आएंगे और आप लोगों को फिर से दिखाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, बाय।